उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो ये तो लद्दाख की घाटियां हैं एंड यहाँ पर आप क्लाइंब दे सकते हो। फ्रंट व्हील ड्राइव गाड़ी के लिए काफी हार्ड है एंड यहाँ पर क्रेटा इसको चढ़ने की कोशिश कर रही है लेकिन काफी हार्ड हो रहा है ये, लेकिन थोड़ी ट्रिक से एंड हाई एक्सीलरेशन से गाड़ी यहाँ से भी आराम से निकल जाती है। सो यही है, दाब दो कहीं भी चढ़ जाएगी, आई मीन एक्सीलेटर दबा दो कहीं भी चढ़ जाएगी। और उसके बाद यहाँ पर देखो भाई पूरे से मिट्टी के खेत हैं एंड यहाँ पर होंडा क्रेटा कितनी आराम से चलती जा रही है, मतलब बिना रुके एंड बिना फंसे। और एक बात तो है, खेतों का तो मजा ही अलग होता है चाहे कुछ भी करो। और यहाँ पर आप देख सकते हो ऐसे अगल बगल पूरी वीडियो देखने के लिए कमेंट में जाकर लिंक पर क्लिक करें।